Hello guys, my name is Sunil Sivaj. Welcome to my channel Sivaj Vlogs. आज हम एक नया गैजेट लेके आए हैं जिसका नाम है चार्जिंग कोड ब्रेसलेट। जी हाँ, चार्जिंग कोड ब्रेसलेट। ये एक ऐसा ब्रेसलेट है जिससे आप अपने फोन को चार्ज कर सकते हैं कहीं भी। कई बार ऐसा होता है, अक्सर हम चार्जर या चार्जिंग केबल ले जाना भूल जाते हैं। हाँ, होता है अक्सर, अगर हम चार्जिंग केबल ले जाना भूल जाते हैं, अगर हम कहीं और जगह जाते हैं तो वहाँ पर चार्जर न मिलने की सुविधा भी होती है जिसमें चार्जर नहीं मिलता। तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा ब्रेसलेट है जिससे अगर आप अपनी केबल चार्जर भूल जाते हैं तो आप अपना ब्रेसलेट से ही फोन चार्ज कर सकेंगे। जी हाँ, जिसका नाम है बोल्ट चार्जिंग ब्रेसलेट। इसका मतलब है कि मोबाइल चार्जिंग केबल के तौर पर भी किया जा सकेगा। मोबाइल के अलावा भी कई डिवाइस के जरिए चार्ज हो सकेंगे। इसकी लंबाई है 7.5 इंच से लेकर 9.5 इंच तक। इसकी कीमत है मात्र 99 रुपए। जी हाँ, मात्र 99 रुपए। आप इसे बाय कर सकते हैं Amazon, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील से। जी हाँ, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। थैंक यू।